साथियों, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने जीवन में जो भी परीक्षाएँ देते हैं, उनमें हम सफल नहीं होते हैं। लेकिन ये आपकी मेहनत पर है, हमारी मेहनत पर है और समय भी हमारे अनुकूल कभी न कभी तो होता ही है। हम सफल भी उससे होते हैं और अच्छा करते हैं अपने जीवन में आगे। तो कोई एक परीक्षा आपका जीवन, आपका भविष्य तय नहीं कर सकती है। आप जुटे रहिएगा। साथियों, एक बार फिर से मैं बात कर रहा हूँ इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती परीक्षा 2022 की। जिन लोगों ने अपना रिज़ल्ट देखा है, शॉर्टलिस्टेड हैं, उम्मीद है कि सभी लोग अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से करने में जुटे होंगे। जो टियर 2 का एग्ज़ाम होना है, चाहे स्किल टेस्ट हो या रिटन टेस्ट हो, सभी के लिए आपकी तैयारी बेहतर चल रही होगी। और आज का ये वीडियो जो भी है मेरा, वो टाइपिंग को लेकर के है। इसके पहले आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल अभियान क्लासेस पर। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जो परीक्षा के बारे में मैंने दी है, आप सभी का विश्वास बना रहा है। तो मेरी आगे भी कोशिश यही रहेगी कि ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे, चाहे इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती परीक्षा से संबंधित हो या आगे की अन्य किसी और परीक्षा से संबंधित हो। तो दोस्तों, टाइपिंग को लेकर के यूट्यूबर्स हैं बहुत सारे। यूट्यूब पे आपको कहीं से भी जानकारी मिली होगी, मुझे भी पता चला कि लोग बता रहे हैं कि क्वालिफाइंग नेचर की होनी है या मार्किंग बेस्ड होनी है, नंबर्स पे होनी है। तो ये बड़ा कन्फ्यूजन है, तो उसी को लेकर के ये वीडियो है। छोटा सा वीडियो है, अंत तक ज़रूर देखिएगा और अपने सारे कन्फ्यूजन्स को दूर कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, ये जो आपके सामने PDF ओपन है, ये नोटिफिकेशन जो आपका आया था एप्लीकेशन के लिए, शुरू में वैकेंसी का नोटिफिकेशन है ग्रुप C के लिए। और इसमें हम नीचे देखो जाते हैं तो इसमें एक चैप्टर दिया हुआ है सिलेक्शन प्रोसीजर। ठीक है, चैप्टर 5 दिया हुआ है सिलेक्शन प्रोसीजर पे हम जाते हैं। आप खुद ही देख लीजिएगा सिलेक्शन प्रोसीजर में कि क्या दिया हुआ है और क्या बताया गया है पहले से ही। यहाँ पर ये देखिए, पहली बात तो यहाँ पे दिया हुआ सिलेबस करके दिया है, सिलेबस एंड मॉडलिटीज़ दी हुई हैं। तो यहाँ पे आप देखिए बड़ा बड़ा सा लिखा हुआ है, मैं जूम किए दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए आप कि 25 मार्क्स फॉर हिंदी टाइपिंग एंड 25 मार्क्स फॉर इंग्लिश टाइपिंग। और नीचे इसमें लिखा हुआ है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 10 आउट ऑफ 25 फॉर बोथ हिंदी एंड इंग्लिश टाइप टेस्ट। ठीक, क्वालिफाइंग नेचर की तो है, यहीं पर लोगों में कन्फ्यूजन हो रहा है कि क्वालिफाइंग नेचर की तो है, लेकिन आपको कम से कम 10 नंबर तो लाने ही हैं, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे सेकंड स्टेज के लिए। क्वालिफाई आप तभी होंगे जब आपको कितने नंबर लाने होंगे, 10 मार्क्स आपको हिंदी में भी और 10 मार्क्स अंग्रेज़ी में भी लाने होंगे, तब आप क्वालिफाई करेंगे। इसके बाद जब आप क्वालिफाई होंगे तो आपकी टाइपिंग पर डिपेंड करता है, आपकी टाइपिंग स्पीड पर डिपेंड करता है कि आपको कैसे नंबर मिलने होंगे। अगर आप अच्छा करते हैं तो आपको 50 में 50 भी मिल सकते हैं, और अगर आप एवरेज रहते हैं तो 50 से थोड़े कम भी होंगे। दोनों को मिलाकर मैं बात कर रहा हूँ, चाहे हिंदी की हो या इंग्लिश की, दोनों मिलाकर के बात कर रहा हूँ। फिर चलिए इसको यहीं पर हम छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर। तो ये पहला स्टेज यहाँ पर लिखा हुआ रिटन एग्जामिनेशन हो चुका है, स्टेनो ग्रुप C ग्रुप D सभी का हो चुका है। फिर हम बात करते हैं स्टेज सेकंड की। ठीक है दोस्तों, तो स्टेज सेकंड में आप देखिए यहाँ पे हिंदी, यहाँ से देख लीजिएगा, हिंदी एंड इंग्लिश टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर फॉर द पोस्ट ऑफ कैटेगरी C शैल बी हेल्ड ऑन द डेट टू बी नोटिफाइड आफ्टर द डिक्लेरेशन ऑफ द रिजल्ट स्टेज फर्स्ट। ठीक, उसकी डेट अभी नहीं आई है, अभी कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। उम्मीद है कि जल्द से जल्द आपको नोटिस, पब्लिक नोटिस आपको मिल जाएगा, जारी कर दिया जाएगा अथॉरिटी के द्वारा। फिर आगे इसमें देखिए, द कैंडिडेट विल बी प्रोवाइडेड अ पैसेज ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 250 वर्ड्स फॉर हिंदी टाइप टेस्ट टू बी टाइप्ड विद इन 10 मिनट्स। मतलब 250 वर्ड आपको हिंदी में मिलेंगे और वो आपको 10 मिनट में करने होंगे। ठीक, तो 25 वर्ड पर मिनट ये हो गया। फिर आगे बात करते हैं, सिमिलरली कैंडिडेट्स विल बी प्रोवाइडेड अ पैसेज ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 300 वर्ड्स। ठीक, और ये भी आपको 10 मिनट्स में करने हैं। तो अंग्रेजी के लिए क्या है, 300 वर्ड्स हैं। क्या है, 300 वर्ड्स हैं, वो भी 10 मिनट्स में है। ठीक है, तो ये 300 वर्ड्स अंग्रेजी में है 10 मिनट्स के लिए। और फिर आगे लिखा हुआ ओनली इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट ऑन मंगल फॉन्ट विल बी यूज्ड। यहाँ पर देखिए बड़ा बड़ा, तो ये फॉन्ट को भी लेकर के आप बिल्कुल सब कुछ दिमाग से निकाल ही दीजिएगा। ओनली इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट ऑन मंगल फॉन्ट विल बी यूज्ड फॉर हिंदी टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर। द टेस्ट शैल बी कंडक्टेड इन ऑनलाइन मोड ऑन कंप्यूटर एंड कंटेंट्स शैल बी प्रोवाइडेड ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन। ठीक, कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको आगे मैटर आता रहेगा, आपको वही देख करके टाइप करना होगा
और सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या है कि इंटरव्यू शैल नॉट बी द पार्ट ऑफ सिलेक्शन प्रोसेस। हाँ, यहाँ पर एक और बात मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे आपको बताया गया कि 10 मार्क्स ये मिनिमम है, ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं। 10 मार्क्स आपको हिंदी में भी लाने हैं टाइपिंग के लिए। अगर आपके 10 से कम होते हैं तो आप क्वालिफाई नहीं करेंगे, तो आपका मतलब मेरिट में होना ही नहीं है आपका, अगर आपके 10 मार्क्स नहीं आते हैं। अगर 10 से ज़्यादा है तो आपको नंबर जो स्टेज फर्स्ट के मार्क्स हैं उनमें आपके नंबर टाइपिंग के जोड़ेंगे और वो आपकी लिस्ट तैयार होगी। तो अगर आपके 10 से हैं कम तो कोई चांसेस ही नहीं हैं। अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि 10 मार्क्स के लिए क्या चाहिए। 10 मार्क्स अगर आप हिंदी में लेकर के चलते हैं तो 10 मार्क्स के लिए आपको 100 वर्ड्स हिंदी में करने ही होंगे। कितने वर्ड्स करने होंगे? 100 वर्ड्स, ठीक, 100 वर्ड्स करने होंगे। और अगर अंग्रेजी में हम बात करते हैं कि 10 मार्क्स हमें चाहिए तो हमें 120 वर्ड्स, 120 वर्ड्स वो भी बिल्कुल सही करने होंगे, सही टाइप करने होंगे 120 वर्ड्स, ठीक है। तो ये दिमाग में बिठा लीजिएगा आप। हालांकि मैं चाहता हूँ या मेरी कामना है कि जो भी लोग टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं, जो भी लोग जुड़े हुए हैं, तो वो क्यों इतने के लिए हम कोशिश करें। हमारी कोशिश क्या रहेगी? हमारी कोशिश तो ये रहे कि हम 50 में से 50 ही पाए ना। अगर इतने तक नहीं पहुंच पाते तो हम 49 पा रहे हैं या 48 पा रहे हैं, बेहतर है। तो हमें 10 के लिए तो जुटना ही नहीं है। हमारा तो एम क्या होना चाहिए? 50 होना चाहिए ना। 50 के लिए आप जुटिएगा। वो सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन के तरीके से मैं बता रहा हूँ, एक इन्फॉर्मेशन के जैसे बता रहा हूँ कि 10 मार्क्स तो चाहिए ही। बाय द वे किसी ने बाद में टाइपिंग शुरू की है उसके लिए है ये, ठीक। तो उम्मीद करता हूँ बात आपकी समझ में आ गई होगी। तो आप बिल्कुल सारे कन्फ्यूजन्स दूर कर लीजिएगा, मन में कुछ भी मत बिठाइएगा, सीधे अपने फोकस करिए एग्ज़ाम पे और स्किल टेस्ट पे। और यहाँ पर एक चीज़ और देख लीजिएगा कि मेरिट लिस्ट जो अंतिम चयन होता है वो कैसे बनेगी। तो मेरिट लिस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ कैटेगरी सी विल बी प्रिपेयर्ड ऑन द बेसिस ऑफ मार्क्स अटेंड बाय द कैंडिडेट्स इन ऑफलाइन स्टेज फर्स्ट, ठीक। जो स्टेज फर्स्ट में है मार्क्स आपके आए हैं, मान लीजिए आपके मार्क्स आए हैं 80 मार्क्स हैं। स्टेज फर्स्ट में कितने मार्क्स हैं? 80 मार्क्स हैं, ठीक। और फिर क्या आगे लिखा हुआ है? एंड स्टेज सेकंड हिंदी एंड इंग्लिश टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर। और फिर आपके मार्क्स आ जाते हैं 48, ठीक। कितने आ गए? 48। तो आप इनको काउंट कर लीजिएगा। तो ये कितने हो जाएंगे? 128 हो जाएंगे। तो आपकी मेरिट लिस्ट में आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें आपके नंबर कितने होंगे? 128 होंगे, ठीक। तो इसी तरीके से मेरिट बननी है। कैंडिडेट से सिक्योर्ड हायर मार्क्स इन मेरिट विल बी ऑफर्ड द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट। और उसके बाद आपको जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट दी जाएगी, ठीक है। और अगर आपके नंबर कम रहते हैं तो इसमें ये भी लिखा हुआ है जूनियर असिस्टेंट अनलेस वैकेंसीज एग्जॉस्ट देन रिमेनिंग सेलेक्टेड कैंडिडेट्स शैल बी ऑफर्ड द पोस्ट ऑफ पेड अप्रेंटिस इन ऑर्डर ऑफ मेरिट, ठीक है। तो आप जितने हायर मार्क्स रहेंगे, जितने ज़्यादा मार्क्स रहेंगे तो चांसेस आपके ज़्यादा हैं जेई की पोस्ट के लिए। जेई के पोस्ट के लिए आपके चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो ये सिर्फ वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए था। कोशिश करिए कि 50 में से आपके मार्क्स 50 आएँ, और अगर नहीं आते हैं तो 48, 49 है या 45 प्लस भी हैं तब भी आपका काम चल जाएगा। आप मेरिट लिस्ट में ज़रूर होंगे अगर आपने अच्छा किया हुआ है स्टेज फर्स्ट में, ठीक है दोस्तों। तो सारे भ्रम दूर कीजिएगा और मेहनत से जुटिएगा। रामधारी सिंह दिनकर की एक लाइन है, खम ठोंक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पाँव खड़। तो आपको यही करना है, आपको कीबोर्ड को उखाड़ फेंकना है और अच्छे से टाइपिंग देनी है। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ। वीडियो को अंत तक आपने देखा, बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ साझा कीजिएगा और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। नमस्कार।